take one more deep breath and release with full of come join us. Today we are doing a live discourse of Kabir, our beloved master Sadhguru, should talk about Lord to beloved Kabir Sahib. Welcome Abhay. In your left corner there is share button. Put your right hand on your heart and the left hand. It doesn't matter wherever you are. Sadhguru, Sadhguru aaye, your right hand on your heart and witness our beloved master Sadhguru Osho. Baba Nanak, Baba Meha, Sadhguru Sai, Sadhguru Kabir, Maa Vaishnava, Jesus Christ, Bhagwan Krishna, all Bodhisattvas, all Sufi saints, Sabhi Sufi darwesh, Baba Rumi, just witness in your heart wherever you are. Just be with me next 1 hour. Just be with me next 1 hour. Suddenly, thoughts of silence descend in you.
all ten directions. Now your body and mind is going to relax. Go more closer to your breath. Feel this groove, this guitar strings in your heart. Oh,
alone in Taptiya Mala Padatikam. Samas Murta Shindigam. I'm here, there is a Avan. Please come and bless this verse. All Sadhi Yogis, this verse of the Bank of Thank you.
Put your right hand on your heart wherever you are. Come more closer to your heart and between your nostrils. Just witness your breath. Come more closer. Come more closer to your heart. Just relax. Connect to your breath. Go as much as deep. आप जो भी ढूंढ रहे हो वो सब आपके भीतर है. इस संसार में आप जो भी ढूंढ रहे हो, एवरीथिंग इज विद इन यू. कम मोर क्लोजर टू योर हार्ट एंड नोस्ट्रिल. जस्ट सिट रिलैक्स. नाउ जस्ट विटनेस. Your ears, come closer to your ears. They serve you unconditionally in your whole life. We never give the gratitude to our body, the body parts. Just give the gratitude to your ears. Come more closer to your right ear. Just watch, don't do, just in your right ear, just put your third eye there and just watch. Through your third eye, through your heart, you can just watch. Just try to listen to your inner sound. Come more closer to your right ear and don't do anything. Just watch. How you watching the TV? Just watch like that. Just watch your ears. Come more closer to your ear. Go more closer to your ears. Don't do anything. Just go more closer to your ears. And listen this Osho discourse. संबंध में कबीर दास ने कुछ साखियां कही हैं. मरते मरते जगमुआ अपस मुआ न कोई दास कदीरा योम हुआ बहुर न मरना होए. मरते मरते जगमुआ बहुर ने किया विचार एक सयानी आपनी परवस मुआ संसार. मरिए तो मर जाइए छूट पड़े जंजार ऐसा मरना को मरे दिन में सौ सौ बार. जब लगी मरने से डरे तब लगी प्रेमी नाय बड़ी दूर है प्रेम घर समझ ले मन माय. सुन मरे अजपा मरे अनहद हु मर जाए राम स्नेही ना मरे कह कबीर समझाए. जिस मरने से जग डरे मेरो मन आनंद कब मरी हों कब भेंटी हों पूरन परमानंद. भगवान हमें एक अभिप्राय बताने की अनुकंपा करें. कम क्लोजर टू योर ब्रेथ एंड ईयर्स. जस्ट विटनेस. क्लोज योर आईज. कल ही कबीर ने कहा राम देव मेरे पांव में आए मैं जोवन में माथी. द्वार पर देवता खड़ा आकर हो गया और मैं अपूर्व यौवन से भर गई हूं. कहे कबीर हम ब्याही चले पुरुष एक अविनाशी और उस एक को जिसका कभी कोई विनाश नहीं जो अमृत है जिसकी कोई मृत्यु नहीं उसे हम गा ही चले. और आज मृत्यु की बात
दोनों में गहरा संबंध है। जिसने मृत्यु को न जाना वो प्रेम को न जान सकेगा, और जिसने प्रेम को पहचान लिया उसके लिए मृत्यु बचती ही नहीं। इसे हम ठीक से समझ लें फिर अनूठे शब्दों में प्रवेश करें। प्रेम गहनतम मृत्यु है कि जब तक तुम न मिटो तब तक प्रेम का अंकुश अंकुरित नहीं होता। तुम जब तक हो तब तक कैसा प्रेम, जब तक प्रेमी है तब तक प्रेम नहीं। तुम्हारी अकड़ ही बाधा बनेगी, तुम्हारा अहंकार ही चट्टान की तरह बीच में खड़ा होगा, प्रेम का झरना फूट न पाएगा। तुम्हारे अतिरिक्त कोई और रुकावट नहीं है प्रेम के लिए। लोग सोचते हैं जब प्रेमी मिलेगा तभी तो प्रेम होगा, लोग सोचते हैं जब प्रेसी को पालेंगे तभी तो प्रेम होगा। भ्रांत है उनकी धारणा। प्रेमी तो प्रतिपल मिला हुआ है, प्रेसी तो सब जगह है। तुम जब तक न मिटोगे तब तक मिलन न हो सकेगा। तुम्हारा अहंकार कैसे मिलने देगा, कैसे देखने देगा, पहचान कैसे होगी। जन्मों जन्मों से तुम भटके हो प्रेम की तलाश में, लेकिन वो कभी मिला नहीं। बहुत बड़ा तुमने अपने को धोखा भी दिया है पा लेने का, और हर बार पाया है कि हाथ खाली है। बहुत बार तुमने समझा है कि यही जल स्वाति की बूंद है, फिर वो साधारण जल ही सिद्ध हुआ हृदय में प्रेम का मोती बनाने। अनेक बार तुमने धोखा दिया है और अब भी तुम धोखा दिए चले जाते हो इस आशा में कि शायद कभी धोखा सच होगा। सपने ही देखे हैं तुमने प्रेम के सत्य नहीं, सोए सोए ही तुमने प्रेम किया है जाग कर नहीं, क्योंकि जागता तो वही है जो मिटने को राजी। अहंकार बाधा है और अहंकार गिराना मृत्यु से भी गहन मृत्यु है, क्योंकि मृत्यु में तो केवल शरीर छूटता है, इधर छूटा नहीं उधर नया, मिलने में देर नहीं लगती। मृत्यु में तो केवल घर ही छूटता है, तुम तो बचे रहते हो, तुम पर तो जरा सी खरोंच भी नहीं आती। तुम्हारा मन साबित, तुम्हारा अहंकार साबित, सिर्फ ये मिट्टी का घड़ा टूटता है, और ये भी कोई महंगा सौदा नहीं, क्योंकि इस घड़े की जगह नया घड़ा मिलता है जो ज्यादा देर चलेगा, जो ताजा होगा, जो ज्यादा शक्तिशाली होगा। पुराना टूटा फूटा घर छूटता है, नया भवन मिलता है, और बाकी कुछ खोता नहीं। मन तुम्हारे साथ, कामना वासना तुम्हारे साथ, अहंकार तुम्हारे साथ, तुम पूरे के पूरे ही मृत्यु में जाते हो। मृत्यु कुछ तुमसे छीनती नहीं, लेकिन प्रेम की मृत्यु तो तुम्हारे मन को छीन लेगी और तुम्हारे अहंकार को। तुम्हारा ये भाव कि मैं हूं ये खो जाएगा, एक शून्यता परिव्याप्त हो जाएगी, एक सन्नाटा छा जाएगा, जहां तुम खोजोगे भी अपने को तो न पा सकोगे। हाँ, प्रेम दिखाई पड़ेगा, तुम खो जाओगे, प्रेम मिलता हुआ मालूम पड़ेगा, तुम मिट जाओगे, प्रेमी होगा तुम न होगे। इसलिए तो कबीर कहते हैं जब तक मैं था तब तक हरि ना, और जब हरि है तो मैं न रहा। साधारण जीवन में भी जब प्रेम करने की क्षमता आती है तभी आती है जब मिटने की क्षमता भी आ जाती। साधारण जीवन में भी तुम प्रेम नहीं कर पाते, हरि का प्रेम तो बहुत दूर। कभी कहते हैं बड़ो दूर है प्रेम घर। ये जो पास में है प्रेम का घर, साधारण जीवन का जो प्रेम है, एक व्यक्ति का दूसरे व्यक्ति के प्रेम में पड़ जाना, स्त्री का पुरुष के, पुरुष के स्त्री के, मित्र के मित्र के प्रेम में पड़ जाना, ये भी नहीं हो पाता। ये घर तो बहुत पास है, ये तो पड़ोस में ही है,
ये भी नहीं होता क्योंकि यहां भी वही अकड़ बाधा देती। कैसे झुकू, झुके बिना कैसे बनोगे पात्र को, खड़े हो नदी के तट पर, या ये भी हो सकता है कि नदी के मध्य में खड़े हो, प्यासे हो, पानी बह जाता है, नदी उठ के तुम्हारे कंठ तक ना आएगी, प्यास तुम्हें नदी को नहीं, तुम झुक नहीं सकते, तुम अकड़े खड़े हो, झुकोगे ना अंजुली ना बांधोगे प्यास कैसे बुझेगी, झुकना होगा नदी के तल तक आना होगा। प्रेम की धार तो हर हृदय में बहती है, कोई भी पी सकता है, लेकिन झुकना, झुकने में बाधा आ जाती है। तुम्हारी कमर अकड़ गई है हजारों हजारों जन्मों, अब तुम झुक ही नहीं पाते, एक पक्षाघात हो गया है, जहां झुकने का नाम आया वहीं भीतर कोई चीज मुश्किल में डाल देती है। झुकना, तुम्हारा अहंकार कहता है मिट जाना पर झुकना नहीं, तुम्हारा अहंकार कहता है टूट जाना पर झुकना नहीं, और यही तुम्हें सिखाया गया है, इसी में तुम्हें पाला गया है, इसी जहर को तुम्हारे खून में भर दिया गया है, टूट जाना पर झुकना नहीं, जैसे यही विरोचित है। ये डर वस्तुतः कायर का डर है, जो वीर है वो झुकने से क्यों डरेगा, क्योंकि झुकने से कुछ खोता नहीं। तूफान आते, बड़े वृक्ष गिर जाते, छोटे घास के पौधे झुक जाते, तूफान चला जाता है, वृक्ष नहीं उठ पाते वापस, छोटे घास के पौधे फिर उठाते, उन्हें झुकने की कला आती है, वे विनम्र होना जानते हैं। बड़ा वृक्ष अकड़ा रहा, तूफान से टक्कर ली, टूट गया, अब उठ ना सकेगा। लाओस से ने कहा है घास के पौधों की तरह हो रहो, तूफान आए झुक जाओ, लड़ना किससे है, लड़ना किस लिए, और तब तुम पाओगे कि तूफान तुम्हें निखार गया, तुम्हारी धूल धमास झाड़ गया, तूफान तो चला जाएगा, तुम और हरे होकर खड़े हो जाओगे। अकड़ो मत, झुकना सीखो, क्योंकि अकड़ना असल में बुढ़ापे का लक्षण, झुकना बचपन का ताजगी का, बूढ़ा आदमी झुक नहीं सकता, हड्डियां सख्त हो जाती है, छोटा बच्चा तरल झुकता है, गिरता है, कूदता है, उठ खड़ा होता है, तुम क्यों बूढ़े होना चाहते हो, तुम क्यों चाहते हो कि तुम्हारे जीवन का भीतरी हिस्सा पक्षाघात से भर जाए, पैरालाइज्ड हो जाए, क्यों नहीं तुम छोटे बच्चे की तरह होना चाहते हो। जब भी कोई व्यक्ति प्रेम में गिरता है तब फिर से छोटा बच्चा हो जाता, फिर से झुकना सीखा, फिर से तरल हुआ, सारे पक्षाघात छोड़ दिए और भय भी छोड़ दिए। भय क्या है, झुकने से तुम भयभीत क्यों हो, क्योंकि तुम सोचते हो कि झुक गए तो फिर हमारी शाम क्या रही। लेकिन शान को बचाने का डर उसी को होता है जिसके पास वास्तविक शान नहीं, वही डरता है हार जाने से, जिसको अपनी जीत का भरोसा नहीं। जो भीतर हारा ही हुआ है वो बाहर से जीत को दिखाने की कोशिश करता है। तुमने सदा यही सुना है कि बहादुर झुकता नहीं, लेकिन बहादुर सिर्फ अकड़ा हुआ कायर है। कायरता तो भीतर वो डरा हुआ है कि झुका तो मैं मिट गया, फिर मेरी इज्जत गई। लेकिन जिसे इज्जत का इतना डर है उसके पास इज्जत हो ही नहीं सकती, जिसके पास इज्जत होती है उसे खोने का डर नहीं होता। ध्यान रखना, जो तुम्हारे पास है उसे खोने का कभी डर नहीं होता, जो तुम्हारे पास नहीं है उसी को खोने का डर होता है। ये उल्टा दिखता है, विरोधाभासी दिखता है, लेकिन यही सच है। तुम सिर्फ उसी चीज को खोने से डरते हो जो तुम्हारे पास है ही नहीं, तुम उसी चीज को देने को डरते हो जो तुम्हारे पास है ही नहीं। जो तुम्हारे पास है उसे तुम उलीच के देते हो, क्योंकि तुम जानते हो वो तुम्हारे पास और चुप नहीं जाएगी। जो तुम्हारे पास है
उसे खोने का कभी भय ही नहीं होता। जो अपना नहीं है, जिसने अपने मान रखा है कि अपना है, बस उसी के खोने का भय होता है। वास्तविक अभय को उपलब्ध हुआ व्यक्ति जीवन की धारा से लड़ता नहीं, क्योंकि जीवन की धारा भी पढ़ाई नहीं है, वो भी अपनी, तूफान भी अपना ही है, अपने विरोध में आया है, अपने ही पक्ष में है। सारा अस्तित्व मेरा घर है, ऐसी अभय की प्रतीति है। जैसे ही तुम झुकना सीख जाते हो, तरल होते हो, वैसे ही तुम्हारे जीवन में प्रेम की धारा उतरनी शुरू होती, और ये प्रेम की धारा तुम अगर पड़ोस में भी अनुभव न कर पाए, एक मनुष्य से दूसरे मनुष्य के साथ, तो तुम कैसे परमात्मा से अनुभव कर पाओगे? वो तो आखिरी झुकना है, वहां से तो फिर उठना होता ही नहीं। वो तो ऐसा खोजना है जहां से लौटना नहीं होता। वहां जाते तो तुम हो, लेकिन वापस कभी नहीं आते। वो तो घुल जाना, पिघल जाना है, एक हो जाना है। लेकिन अगर तुम्हें वो मिटना आ गया और एक बार तुमने साहस किया, हिम्मत की, तुम सच में बहादुर सिद्ध हुए और तुमने भय छोड़ दिया और अकड़े रहने की आदत छोड़ दी, तो तुम्हें पहली दफा ऐसा यौवन मिलेगा जो कभी बूढ़ा नहीं होता। राम देव मरे पाने आए, मैं जौवन में माती। तुम भी कह सकोगे कबीर के साथ कि द्वार पर देवता आके खड़ा हो गया है और एक ऐसी चिन्ह यौवन का जन्म हुआ है जिसका कोई अंत नहीं। इस घड़ी में ही जहां तुम मिटते हो, तुम परमात्मा को जगह देते हो। मरने की तैयारी संन्यास है, मरने की कला सीखना संन्यास है, मर जाना सिद्धावस्था है। महामृत्यु है, और मृत्यु से मरा हुआ तो वापस लौट आता है, प्रेम में मरा हुआ वापस नहीं लौटता। उसे वापस लौटने को कुछ बच ही नहीं रहता, जिसने सब पा लिया। कहे कबीर हम ब्याज चले, पुरुष एक अविनाशी, जिसको अविनाशी पुरुष से विवाह हो गया, फिर वहां किस लिए लौटेगा? जिसने असली धन पा लिया, वो सपने में धन नहीं देखता। जिसने अपनी प्रेसी पाली, वो सपने में प्रेसी के चित्र नहीं देखता। सपने तो उन्हीं के उठते हैं जो हमें मिले नहीं। अगर धन के संपत्ति के सपने देखता है, भिखारी सम्राट होने के, भूखा भोजन के सपना हम देखते ही उसका है जो नहीं है, जिसका अभाव खल रहा है, जिसको हम वस्तुता नहीं पा सकते, सपने में पा लेकर अपने को सांत्वना देते। सपना सांत्वना है, संतोष है, झूठा है। कोई पेट नहीं भरेगा सपने के भोजन से, लेकिन कम से कम नींद निश्चिंता से पूरी हो जाती। रात भूख लगी है, भूखे ही तुम सोए हो, सपना देखते हो राजमहल में निमंत्रण हुआ है। उस भोजन से भूख नहीं मिटेगी, ना शरीर पुष्ट होगा, लेकिन इतना कम से कम हो जाएगा कि नींद निश्चिंत पूरी हो जाएगी, नींद न टूटेगी बार बार। मन को ये भरोसा हो जाएगा, कर लिया भोजन, तृप्ति कर ली, पूरी तृप्ति कर ली। इस भरोसे में तुम रात भर सोए रहोगे। नींद को सहारा है सपना, जो तुम्हारे पास नहीं है उसकी तुम कामना करते हो। वही कामना तुम्हें सुलाए रखती, क्योंकि बिना सोए हुए सपना देखना कठिन है। वही कामना तुम्हें वापस लाती, क्योंकि जब तक तुम तृप्त न हो जाओ, तुम वापस आते ही रहोगे। जब भर जाता है सब, तो वापसी किस लिए? वापस संसार में आना पड़ता है, क्योंकि तुम खाली ही मर जाते हो, बार बार खाली मर जाते हो। संसार में रस लगा रह जाता है, वास
वासना जुड़ी रह जाती, तृष्णा पुकारती कि अभी कहाँ जाते हो, वापस आ जाओ। कोई तुम्हें वापस भेजता नहीं, तुम ही आते हो अपनी तृष्णा के सहारे, अपनी वासना के सेतु से तुम ही वापस लौट आते हो। शरीर छूट जाता है, मन तुम साथ लेकर फिर यात्रा पर निकल जाते हो, फिर नया गर्व लोगे, फिर वही पुनरुक्ति शुरू होगी। ये कोई मरना नहीं है, जिससे वापस आना हो जाए ये कोई मरना नहीं। कबीर कहते हैं ये असम्यक मृत्यु है, ये अधपकी मृत्यु है, कच्चे तुम मर गए, पक न पाए थे, वस्तुतः सयाने न हो पाए थे और मर गए। बुढ़ापे से कोई सयाना पर नहीं आता, बाल पक जाना एक बात है, बुद्धिमत्ता आनी बड़ी दूसरी बात है, शरीर का जराजीर्ण हो जाना एक बात है, बोध की उपलब्धि बिल्कुल दूसरी बात है। बोध तो तभी उपलब्ध होता है जब तृष्णा जराजीर्ण होकर गिर जाती। शरीर तो पशुओं के भी बूढ़े होते हैं, वृक्षों के भी बूढ़े होते हैं, तुम्हारे भी एक दिन बूढ़े होंगे, मरेंगे। लेकिन जिसकी वासना पक जाती है, जो वासना को जान लेता है, वासना गिर जाती, वह सयाना हो गया, उसकी मृत्यु अलग है। कबीर भी मरते हैं, बुद्ध भी मरते हैं, तुम भी मरोगे, लेकिन तुम्हारी और कबीर की मृत्यु में गुणात्मक भेद है। इस भेद को तुम समझ पाओगे इन सूत्रों को थोड़ा ठीक से, एक एक सूत्र को बहुत विचार से समझना। मरते मरते जग मुआ औरस मुआ न कोय, दास कबीरा यो मुआ बहुर मरना होय। कहते हैं कबीर मरते मरते तो जग मरता रहता है, लेकिन फिर भी कोई सम्यक रूप से नहीं मरता, औरस मुआ न कोय। कबीर कहते हैं और सभी ज्ञानियों ने कहा है कि मरना एक कला है, तुमने कभी इस तरह सोचा ही ना होगा। तुम तो जीवन को भी कला की तरह नहीं जीते, तुम तो जीवन को भी ऐसे ही जी लेते हो जैसे पानी में तैरती हुई लकड़ी कहीं को भी चली जाती, जहां धक्के ले जाए, जहां हवा का झोंका ले जाए, संयोग बसात दुर्घटना तुम्हारा जीवन है, वो कोई कला नहीं है। तुम जीवन का एक एक कदम सोच विचार के नहीं उठाते हो। तुमसे अगर कोई पूछे कि क्यों तुमने ऐसा किया, तुम्हारे पास वस्तुतः जवाब नहीं होता, यद्यपि तुम जवाब बनाते हो, लेकिन तुम भीतर जानते हो कि कोई जवाब नहीं। तुम अंधेरे में टटोल टटोल के जीते हो, तुम्हारा जीवन भी एक कला नहीं है। इसलिए अगर जीवन के अंत में तुम्हें सौंदर्य का बोध नहीं होता, सत्य वंचित रह जाता है, सुख की कोई प्रतीति नहीं होती, सारा जीवन ऐसा लगता है जैसे मरुस्थल में यात्रा करते बीता, कोई फल हाथ आता नहीं लगता, स्वाभाविक है। जीवन तुम्हारी कलाकृति नहीं, अन्यथा बूढ़े होते होते तुमने एक मूर्ति निर्मित की होती। जीवन में एक रूप आता है, एक निखार आता है, एक चमक आती, सोने की स्वच्छता आती। अगर कचरे को तुमने जलाया होता, अगर व्यर्थ को तुमने छांटा होता, तो मूर्ति के अंग अंग सुगढ़ हो जाते, एक सुंदर की प्रतिमा तुम अपनी खड़ी करते। लेकिन नहीं, सारे जीवन बहुत कुछ करते भी कुछ होता हुआ नहीं लगता, जीवन भी तुम्हारी सम्यक कला नहीं है। और कबीर कहते हैं कि मृत्यु भी सम्यक होनी चाहिए, मृत्यु भी एक कला है और जीवन भी, और मृत्यु कसौटी है, अगर तुम ठीक से जिए तो ही तुम ठीक से मर सकोगे, अगर तुम ठीक से न जिए तो तुम ठीक से मर भी न सकोगे, क्योंकि मृत्यु तो पूर्णा होती है, मृत्यु तो परम कलश है, वो तो सारे जीवन का सार निचोड़ है पूरी। अगर जीवन गलत रहा, मृत्यु कैसे ठीक हो जाएगी? अगर जीवन ही व्यर्थ गया तो मृत्यु कैसे सार्थक हो जाएगी? वृक्ष अगर जड़ से ही सड़ गया तो इसमें स्वस्थ फल कैसे लगेंगे? असंभव है। जीवन की कला का सार क्या है?
जीवन की कला का सार है कि तुम होशपूर्वक जीना, वही सूत्र है। तुम अंधेरे में और सोए सोए मत चलना, तुम जाग के चलना। तुम जो भी करो विचार के करना। छोटा सा विकृत आंख की पलक का खुलना और बंद होना भी विचार के करना, क्योंकि कौन जाने उस पलक पर ही सब निर्भर हो जाए। राह से तुम गुजरते हो, तुमने पलक खोली, एक स्त्री दिखाई पड़ गई और हो सकता है इस स्त्री के साथ अब जीवन भर का गठबंधन हो जाए। पलक भी होश उठाना। बुद्ध अपने भिक्षुओं को कहते थे राह पर चलना 4 फीट से ज्यादा मत देखना, बस अपने 4 फीट देखना, क्योंकि चलने के लिए इतना काफी है, चारों तरफ देखने की कोई जरूरत नहीं है। 4 फीट चल लोगे तो फिर 4 फीट दिखाई पड़ने लगेगा, पर्याप्त है हजारों मील की यात्रा कर लेना, लेकिन चारों तरफ देखने की क्या जरूरत है। अकारण मत देखना, क्योंकि अकारण देखने से यात्राएं शुरू होती हैं जिनका कोई अंत नहीं। तुम अपने जीवन को देखोगे तो ऐसे ही पाओगे कि उसमें सब संयोग दिखाई पड़ते, संयोग से कुछ हो जाता है, फिर उस संयोग के कारण पूरे जीवन की धारा बदल जाती है। तुम राह से गुजरे थे और एक स्त्री ने मुस्कुरा दिया, तुम जा रहे थे मंदिर, पहुंच गए कहीं और, तुम सोच के कुछ और निकले थे, वो कुछ और गया, तुमने विवाह कर लिया, बच्चे हो गए, अब इनकी शादी कर ली, अब तुम लगे हुए बड़े चक्कर में और तुम्हें ख्याल नहीं कि बहुत छोटी सी संयोग की घटना थी। अगर तुम बुद्ध के भिक्षु के भांति नीचे से आंख करके चल रहे होते तो शायद न घटी होती। जीवन की कला है एक एक कदम को होश से उठाना। जो भी करो एक बात परख लेना कि बेहोशी में ना हो, तंद्रा में ना हो, नींद में ना हो, ऐसे ही मत हो जाने देना। देख लेना, सोच लेना, कदम उठाना निर्णय पूर्वक, विवेक पूर्वक, प्रज्ञा पूर्वक, तो तुम पाओगे कि तुम्हारा जीवन एक सुगढ़ता को उपलब्ध हो जाता है, तुम एक मूर्ति की भांति बन जाते हो। और यह मूर्ति और मूर्तिकार और मूर्ति बनने वाला पाषाण अलग अलग नहीं, तुम ही वो मूर्तिकार, तुम ही वो मूर्ति, तुम ही वो पाषाण, तुम ही वो छेनी, सभी कुछ तुम ही हो। अगर तुमने जीवन को होश से चलाया तो तुम पाओगे कि छेनी ठीक ठीक चली, उसने व्यर्थ को काट दिया, असार को भीतर ना आने दिया, व्यर्थ के साथ संबंध न जोड़े, सार्थक की तलाश जारी रखी, तो एक दिन तुम पाओगे मंदिर आ गए, तुम प्रतिमा बन गए, तुमने एक शक्ति को, एक प्रगाढ़ चेतना को उपलब्ध कर ली। मरते समय तक अगर तुम जाग जाओ तो जीवन तुमने ठीक से जिया, और तभी तुम ठीक से मर सकोगे। कबीर कहते हैं मरते मरते जग हुआ, मरते मरते जग मर रहा है। मृत्यु रोज चल रही है, लोग मृत्यु के मुंह में प्रवेश करते चले जाते हैं, प्रतिपल मृत्यु घट रही है, सब तरफ चारों तरफ मृत्यु का सागर है, सारा जग उसमें डूबता जा रहा है, और हुआ न कोई, लेकिन सम्यक रूप से कोई भी मरता हुआ दिखाई नहीं पड़ता, होशपूर्वक कोई भी मरता हुआ दिखाई नहीं पड़ता। दास कबीरा यूं हुआ बहुत नंबर न हो, लेकिन कबीर ऐसे मरा, कबीर कहते हैं कि फिर दोबारा मरना न हुआ। वही कला है, वही परीक्षा है कि तुम ऐसे मरो कि फिर मरना ना हो, ऐसे जियो कि फिर जीना ना मिले, ऐसे मरो कि फिर मरना ना हो। जो भी तुम एक बार ठीक से कर लिए उसे दोबारा ना करना पड़ेगा। दोबारा करना ही इसलिए पड़ता है कि तुम ठीक से नहीं कर पाए, परमात्मा फिर अवसर देता है, फिर अवसर देता है, और उसे कोई जल्दी नहीं, उसके पास समय की कोई कमी नहीं। तुम जितनी बार भूल करोगे उतनी ही बार वापिस फेंक दिए जाओ। तुम उसके जाल में तभी पकड़े जाओगे जब तुम सारे जीवन का अनुभव लेकर लौटोगे।
ऐसे ही जैसे बच्चे को हम स्कूल भेजते हैं, उत्तीर्ण नहीं होता फिर भेजते हैं, उत्तीर्ण नहीं होता फिर भेजते हैं, उसी उसी कक्षा में उसे बार बार भेजे जाते हैं, कहते हैं जब तक उत्तीर्ण ना हो गए घर ना आने देंगे। ऐसे ही वो प्रेम का घर तुम्हारे लिए बंद रहेगा जब तक तुम जीवन से उत्तीर्ण नहीं होते। जीवन से उत्तीर्ण हो जाने का अर्थ ही जीवन की कला है, और मृत्यु से जो उत्तीर्ण हो गया उसके लिए तो यहां सीखने को कुछ भी न बचा, उसने सब सीख लिया जो इस पृथ्वी पर, जो पदार्थों की इस दुनिया में वासना और तृष्णा के इस जाल में जाना जा सकता था वो सब जान लिया, वो उत्तीर्ण हो गया। अब उसके और ऊपर का द्वार खुलता है, वो बड़ी कक्षाओं प्रवेश पाता है, यहां सीख लिया सब, यहां आने का द्वार बंद हो जाता है। दास कबीरा यो हुआ बहुज न मरना हो, इस तरह जीना की फिर जन्म ना हो, इस तरह मरना की फिर मृत्यु ना हो। जन्म होगा तो मृत्यु होगी ही, जन्म होगा तो दूसरा छोर मृत्यु का अपने आप आएगा ही। इस भांति जीना की दोबारा जन्म ना हो तभी तुम दोबारा मरने से बच सकोगे। मरने से तो सभी बचना चाहते हैं, तुम ऐसा आदमी पा सकते हो जो मरने से न बचना चाहते हो? मरने से तो सभी बचना चाहते हैं, बच क्यों नहीं पाते हैं? जब तक तुम जन्म से न बचना चाहोगे तब तक तुम मृत्यु से न बच सकोगे, क्योंकि मृत्यु तो दूसरा छोर है। जन्म तो तुम चाहते हो बार बार मिले, हजार बार मिले, जीत तो तुम चाहते हो बार बार मिले, सदा मिलता रहे, मृत्यु न मिले, तब तुम पागलपन की बातें कर रहे हो। तुम एक छोटा सा गणित भी नहीं समझ पा रहे हो कि जन्म एक छोर है, मृत्यु दूसरा छोर है। जिसका जन्म हुआ उसे मरना होगा, जिस बात की शुरुआत हुई उसका अंत होगा। कितना ही समय लग जाए लेकिन जिसकी शुरुआत हुई उसका अंत होगा। अगर अंत नहीं होगा तो शुरुआत भी नहीं हो सकती। अगर तुम्हें अंत से बचना हो तो तुम प्रारंभ को मत खोजना, अनादि को पाना हो, अनंत को पाना हो तो आदि की आकांक्षा मत करना, प्रारंभ से बचना। यहां जीवन के छोटे छोटे अनुभव भी कारगर हो सकते हैं। लोग मेरे पास आते हैं, कहते हैं क्रोध से बचना चाहते हैं क्या करें? मैं उनसे कहता हूं प्रारंभ में ही सावधान होना, क्रोध आ गया फिर बहुत मुश्किल है, असंभव है, फिर तो उससे गुजरना ही होगा। जल्दी गुजरो, धीमे गुजरो, लेकिन गुजरना होगा। जो चीज शुरू हो गई वो समझ लेगी पूरा होगी। अगर बचना हो तो पहले ही सावधान हो जाना, आने के पहले, क्रोध की लहर उठे उसके पहले तुम जाग जाना। क्रोध भी आया नहीं, अभी भविष्य में किसी ने गाली दी, अभी क्रोध आया नहीं, अभी भविष्य में, अभी जाग जाना, अभी सचेतन हो जाना कि आ रहा है क्रोध, क्योंकि जिसे तुम आते रोक दोगे उसी के तुम मालिक हो। जिसका जन्म न हो पाएगा उसके ही तुम मालिक हो, जिसका जन्म हो गया फिर तो पूरी प्रक्रिया से गुजरना होगा, और जन्म हो जाने के बाद रोकना असंभव है, क्योंकि फिर अंत कैसे होगा? जिस चीज को भी रोकना हो उसके प्रारंभ के प्रति सचेत होना जरूरी है। तुम मरने से बचना चाहते हो तो मरने का प्रारंभ कहां है? लोग सोचते हैं मरने का प्रारंभ बुढ़ापे में, जब जरा शरीर जरा जीर्ण हो जाता है, जब कोई औषधि काम नहीं करती, चिकित्सक थक जाते हैं, हार जाते हैं, तब मरने का प्रारंभ। तो तुम गलती में हो, तो तुम बार बार मरोगे और न समझ पाओगे। मरने का जन्म बुढ़ापे में नहीं होता, मरने की शुरुआत तो जन्म के साथ हो जाती। अगर बहुत गहरे देखो तो गर्भ के साथ हो जाती। जब तुम पैदा होते हो तब तुम 9 महीने तो मर ही चुके होते हो, 9 महीने
तुम रह चुके होते हो गर्भ में, वो 9 महीने तो मौत में सम्मिलित हो ही गए, यात्रा 9 महीने तो हो ही चुकी। 9 महीने बूढ़े तो तुम होकर पैदा ही होते हो, उतना बुढ़ापा तो आ ही गया। जिस दिन गर्भ होता है, जिस क्षण तुम्हारा जीवाणु गर्भ में प्रविष्ट होता है मां के, उस क्षण जन्म की शुरुआत हो गई, उसी क्षण मौत की भी शुरुआत हो गई। तुम रोज मर रहे हो, ऐसा थोड़ी कि आखिर में मर जाओगे। कोई मौत चमत्कार थोड़ी, कोई जादू थोड़ी, मौत एक प्रक्रिया है। तुम रोज मर रहे हो, धीरे धीरे मर रहे हो, मरते जा रहे हो, एक दिन मरना पूरा हो जाएगा। मौत तो सिर्फ पुनरावृत्ति है, वो तो अंत है एक प्रारंभ का जो बहुत देर से चल रहा था, 70 साल से चल रहा था। अगर मृत्यु से बचना हो तो गर्भ से बचना, अगर गर्भ से बचना हो तो जिस जैसे तुम भीतर प्रवेश करोगे वैसे तुम्हें क्या समय कला होगी जीवन और मृत्यु की, वो ख्याल में आ जाएगी। अगर गर्भ से बचना हो तो मरते क्षण तृष्णा से बचना, क्योंकि एक बूढ़ा आदमी मर रहा है और उसकी तृष्णा जीवन से लगी है। वो कहता है अभी थोड़ा समय और मिल जाता, अभी ये करना था, अभी वो अधूरा है, अभी मकान अधूरा बना है, अभी बच्चे की शादी करनी थी, अभी तो यात्रा शुरू ही हुई थी, ये भी कोई न्याय है कि मैं उठा लिया जा रहा हूँ। और अब तो सब व्यवस्थित हो पाया था, सोचता था थोड़ा विश्राम करूंगा, अब बच्चे बड़े हो गए थे, काम करने लगे थे, अब सोचता था कि आराम से भजन पूजन करेंगे। कोई कभी करता नहीं, जब मौत आती तब लोग सोचते कि अगर वक्त होता तो अब भजन पूजन करते। और ये परमात्मा का अन्याय मालूम पड़ता है कि बीच में उठा ले गए। जो भी आदमी मरता है उसकी वासना तो अधूरी रहती है, शरीर पूरा हो रहा है, यही कठिनाई। अभी वासना अधूरी है और शरीर चुक रहा है, तो वो जो अधूरी वासना है तत्क्षण नया जन्म ले लेगी, क्योंकि अधूरी वासना को पूरा होना जरूरी है, उसके पहले तुम संसार के बाहर नहीं जा सकते। मरते वक्त जो वासना है कि थोड़ा जीवन और, तो गर्भ में ही नहीं है मृत्यु का प्रारंभ, गर्भ के पहले जब तुम मर रहे थे तभी सिलसिला शुरू हो गया। जैसे जैसे तुम गहरे जाओगे वैसे वैसे तुम पाओगे अंततः तृष्णा में सिलसिला है। चाहे बूढ़े चाहे जवान, कोई वासना पूरी करनी है, कोई इच्छा है जो पूरी करनी है, यही जन्म और मृत्यु का सिलसिला है। बुद्ध निरंतर कहते हैं कि तुम तृष्णा से मुक्त हो जाओ, तुम संसार से मुक्त हो गए, तुम कोई कामना न करो कि ये मुझे पूरा करना है, तुम जैसे हो वैसे होने से राजी हो जाओ, फिर तुम्हारा कोई जन्म ना होगा। तुम जहां हो वहीं ऐसे तृप्त हो जाओ जैसे मंजिल पर हो, कोई यात्रा नहीं है करने की, कहीं जाना नहीं, जो पा लिया वो काफी से काफी है, जो मिल गया वो पर्याप्त से ज्यादा है, जो हो गया उससे ज्यादा का कोई ख्याल नहीं। तब तुम्हें कैसे जन्म मिल सकेगा, तब तुम पूरे होकर मरोगे, और जो पूरा होकर मरता है उसके आने की कोई जरूरत नहीं रह जाती, उसने मरने की कला जान ली। जो तृष्णा शून्य मरता है वो मरने की कला जान लिया। कबीर कहते हैं मरते मरते जग हुआ और सुहुआ न कोय, दास कबीरा यौम हुआ बहुत मरना हो, फिर मरना ना होगा, ऐसे मरे कबीर। मरते मरते जन्म हुआ बहुत न किया विचार, कितने जन्मों से तुम मर रहे और एक क्षण को तुमने विचार ना किया, लौट के एक बार ना सोचा कि तुम क्यों इस जाल में फंसे हो। एक सयानी आपने परवस हुआ, परवस हुआ संसार। कबीर कहते हैं कि मैं सयाना होके मरा, तुम परवस होकर मर रहे हो, यही भेद, यही एक बुद्ध की मृत्यु का और एक अज्ञानी की मृत्यु का भेद, दोनों में गुणात्मक फर्क है। चिकित्सक न पहचान सकेगा इस फर्क को। अगर बुद्ध मर रहे हो, कबीर मर रहे हो और तुम मर रहे हो एक ही अस्पताल में, और तुम चिकित्सक किससे कहो कि इनकी मृत्यु में क्या फर्क है, चिकित्सक कोई फर्क ना बता सकेगा। चिकित्सक कहेगा कोई भी फर्क नहीं, इसकी हृदय की धड़कन भी समाप्त हो रही, इसकी श्वास भी डूबी जा रही, इसके खून की चाल खोई जा रही, दोनों एक जैसे मर रहे हैं।
कोई गुणात्मक भेद नहीं, लेकिन समझने की कोशिश करो तुम और कबीर के मर जाना गुणात्मक भेद। वही कबीर कह रहे हैं, एक सयानी अपनी पर बस हुआ संसार। हम सयाने होके मर रहे हैं, हम पूरे होके मर रहे हैं, हम जान के मर रहे हैं, तुम बिना जाने मर रहे हो, तुम बिना पूरे हुए मर रहे हो, तुम बिना सयाने हुए मर रहे हो, तुम बुरे होके मर रहे हो, हम सयाने होके मर रहे हैं। ये कबीर कह रहे हैं, तुम्हारी मृत्यु पर बस, तुम असहाय मर रहे हो, तुम चीख पुकार करके मर रहे हो कि कोई सहारा दे दे, किसी तरह बच जाओ, कोई दवाई ईजाद हो जाए। अमेरिका में कुछ लाशें रखी, बहुत खर्चीला काम है, सिर्फ अरबपति लोग कर सकते हैं, क्योंकि वैज्ञानिकों का ऐसा ख्याल है कि 1980 के करीब करीब 5 वर्ष बाद वो ऐसी दवा खोज लेंगे कि मरने की कोई जरूरत न रहेगी। तो एक आदमी 1950 में मरा कैलिफोर्निया में, वो अपनी लाश को सुरक्षित करवा गया क्योंकि 30 साल की बात है, 1980 में दवा खोज ली जाएगी, तब तक अगर शरीर सुरक्षित रह जाए तो वो पुनर्जीवित हो जाएगा। लाश को बचाना बड़ा कठिन काम है, कोई $10,000 प्रतिदिन उस पर खर्च हो रहा है क्योंकि वो सड़ ना जाए, उसके मस्तिष्क के तंतु न टूट जाए, तो उसे बहुत गहरी ठंडक में पूरा भवन उसके लिए फ्रीज की तरह बनाया गया और उस गहरी गहरी बर्फ की ठंडक में उस लाश को सुरक्षित रखा जा रहा है। एक सूर्य की बिजली बंद हो जाए तो वहां दिमाग खत्म हो जाएगा, इसलिए बड़ी इंतजाम किए गए, सब तरह की सुरक्षा की गई 1980। आदमी मरता है लेकिन मरना नहीं चाहता, पर बस तुम कितने उपाय करते हो ना मरने के, झूठी सच्ची बातों पर भरोसा कर लेते हो, कोई ताबीज बांध लेता है, कोई कुछ कर लेता है, सब तरह से उपाय करते हुए बच जाए। ये जो आदमी है बूढ़ा तो हो गया लेकिन सयाना ना हुआ। सयाना होने का तो अर्थ ये है कि तुम्हें ये पता चल जाए कि इस जीवन में कुछ है ही नहीं पाने योग जिसके लिए बचना जरूरी हो। सयाने होने का अर्थ यह है कि तुम सब वासनाओं को परख लो और उनमें कुछ साध ना पाओ। तुमने प्रेम भी किया और तुमने पाया कि वहां भी कुछ ना था, काम वासना थी। तुमने प्रेम किया और तुमने पाया कि वहां भी प्रकृति केवल तुम्हारा उपयोग कर रही थी संतति पैदा करवाने के लिए। तुमने धन कमाया और पाया कि वो ठीक रहे थे जिन पर समाज राजी हो गया था कि इनका मूल्य। तुमने पद कमाए, तुम बड़े पदों पर पहुंचे, लाखों लोगों ने तुम्हारी तरफ आंखें उठाकर देखा, लेकिन तुमने पाया उससे भी कोई तृप्ति नहीं, उससे भी कोई मन का अधूरा घड़ा भरता नहीं। तुम अहंकार की ऊंचाइयों पर उठे और वहां भी तुमने भीतर क्षुद्रता का ही वास पाया। तुम महलों में रहे लेकिन तुम्हारे भीतर की वासना का भिगमंगापन न मिटा। तुमने सब कमाया और तुमने पाया कि सब कमाना अपने को कमाना है, तब तुम सयाने हुए, तब तुमने देखा कि इस जीवन में कुछ पाने योग्य नहीं। तुमने रत्ती रत्ती खोज लिया, अनुभव से तुम सिक्त हुए, भर गए और तुमने सब तरफ पहचान के किसी की कहा सुन से नहीं, कबीर के वचन पढ़ के नहीं, मेरी बात सुन के नहीं, तुमने अपने ही अनुभव की परख और कसौटी से ही पा लिया कि ये सारा खेल अज्ञानियों का है, यहां ज्ञानी की जगह नहीं, यहां जानने वाले के लिए कोई काम नहीं, ये बच्चों का खिलौना है, बच्चे खेल रहे हैं, खिलौने में लीन है, लेकिन तुम सामान्य हो गए और तुम्हें खेल दिखाई पड़ गया और तुम हंसे और उसी से तस्मा का धागा टूट गया। इसको पतंजलि समाधि की अवस्था कहते हैं, निर्विकल्प समाधि,
अब तुम्हारे मन में कोई विकल्प ना रहे कि ये करूं वो करूं, ये पाऊं वो पाऊं, सब विकल्प हटते हैं। समाधि शब्द बड़ा प्यारा है। हम सन्यासी की कब्र को भी समाधि कहते हैं और परम ज्ञान की अवस्था को भी समाधि कहते हैं। कुछ राज है दोनों की एक ही शब्द प्रयोग करने का, और राज ये है कि हम उस आदमी की कब्र को समाधि कहते हैं जो मरने के पहले सयाना हो गया हो, समाधि को पा लिया हो, जो मरने के पहले मर गया हो, जिसने मरने के पहले ही जीवन की सारी तृष्णा छोड़ दी हो, जीवन की आकांक्षा छोड़ दी हो, वो मर गया, मरने के पहले मर गया। अगर तुम मरते वक्त भी चिल्ला रहे हो कि बचाओ, तुम्हारे प्राण आतुर है कि पकड़ने के कुल किनारे को, तुम डरे हुए हो, तुम कप रहे हो, तुम्हारे भीतर बड़ा हाहाकार मचा है, तुम जबरदस्ती खींचे जा रहे हो, तुम्हारे प्राण शरीर को छोड़ना नहीं चाहते, तुम सब भांति शरीर को पकड़े हो, फिर भी तुम शरीर छोड़ाया जा रहा है, रुदन में तड़फते हुए विषाद में एक हार की तरह तुम मर रहे हो, असहाय। मरते आदमी के करीब बैठते देखो, क्योंकि तुम जब मरोगे तब शायद देखने लायक होश तुम्हें ना हो, कैसा वो पकड़ रहा है सब तरफ से, कोई भी सहारा मिल जाए, जिसको पकड़ ले और थोड़ी देर रुक जाए इस किनारे पर, नाव आ लगी है, निमंत्रण आ गया है, माझी प्रतीक्षा कर रहे हैं, आवाज दे रहे हैं कि चलो बैठो, तुम्हारा वक्त पूरा हो गया। और वो किनारे को पकड़े, वो कहता एक क्षण और, थोड़ा सुख और ले लेने दो, जीवन भर सुख न मिला, जीवन भर सुख न मिला, सोचता है एक क्षण और शायद सुख मिल जाए। अतृप्त मरते हो तुम, प्यासे मरते हो तुम, कितने घाटों के पानी पिए प्यास न बुझी, स्वाद न मरा, भूख न गई, तृष्णा जगह अपनी खड़ी रही, सब अनुभवों को पार करके तृष्णा अपनी जगह रही, ये अज्ञानी की मौत है। सब अनुभवों को पार करके तृष्णा मिटती गई, तुम हंसने लगे, ये जीवन ऐसे ही था जैसे कोई रेत से और तेल निचोड़ रहा हो, कोई संबंध ही ना था, इस जीवन में सुख के मिलने का कोई उपाय ही ना था, तुम व्रथा ही भर में, तुम एक मृग मरीचिका में बटके, ऐसा जिसने जान लिया, ऐसा जो जाग गया जीवन के प्रति, वो सयाना, सयाने होके मरना। बहुत बार तुम मरे हो, कबीर कहते हैं मरते मरते जन्म हुआ, बबिल न किया विचार, अब सोच लो, अब तक नहीं सोचा, बिना सोचे मरोगे फिर यही उपद्रव होगा, सोच कर मरो इस बार। मौत तो अभी थोड़ी देर, तब तक सोच कर जियो ताकि सोचने की कला आ जाए, ताकि जागने का अभ्यास हो जाए, तो जब मौत तुम्हारे द्वार पर दस्तक दे तब तुम जाग के जाना, सयाने की भांति जाना, बच्चों की तरह रोते चिल्लाते चीखते मत जाना कि क्यों मेरे खिलौने छीन ले रहे हो, ये खिलौने मुझे बड़े प्यारे, ये मुझसे मत छीनो, थोड़ी देर और खेल लेने दो, ऐसा बचपना मत बताना मरते वक्त, मरते वक्त राजी से मरना, परवस नहीं, मौत से कहना कि ठीक आ गई मैं तैयार, इस कहने में जरा भी रंच मात्र भी विषाद न हो। वस्तुतः अगर तुमने जीवन ठीक से जान लिया हो तो विषाद नहीं आनंद होगा। कभी कहते हैं कब मरी हूं कब भेंटी हूं पूर्ण परमानंद, जिस मरने से जग डरे मेरो मन आनंद, एक सयानी अपनी परवस मुरा संसार, मरिए तो मर जाइए छूटी परे झंझार, ऐसा मरना को मरे दिन में सौ सौ बार। कभी कहते मरना नहीं है तो सयानी की मौत मर जाइए एक बार छूटी परे झंझार, और सारे संसार का जंजाल छूट जाए,
ऐसा मर न को मेरे दिन में 100 बार, और ये जो तुम्हारी मृत्यु है अज्ञानी की मृत्यु है, दिन में 100 बार घट रही, 24 घंटे एक ही घबराहट छाई हुई है भीतर, पता हो न पता हो कि मौत करीब खड़ी, छाया मौत की हमेशा तुम्हारे ऊपर पड़ रही। भय के नाम अनेक है, आधार एक है। तुम जब भी भयभीत होते हो तब कारण कोई भी हो, अगर गहरे में खोजो तो पाओगे कि मौत ही कारण। धन खो जाए डर लगता है, खोजना थोड़ा गौर से, धन के खोने के कारण डर लगता है, वस्तुतः या कोई कारण और, सत्य पर ऐसा ही लगेगा धन खो गया इसलिए, दिवाला निकल गया इसलिए भयभीत हो रहे हैं, या दिवाला निकलने वाला है इसलिए भयभीत हो रहे हैं। लेकिन जरा मन के भीतर खोजना तो मौत को छिपा पाओगे, क्योंकि धन जीवन का संगी साथी है, और धन कहता है धन है तो बचने के उपाय है, दवा चिकित्सक यहां न मिले तो अमेरिका जा सकते हो, धन नहीं बचने के उपाय खो गए, सहारे खो गए, मौत अगर दस्तक देगी तो कुछ न कर पाओगे। धन खोने से जो डर लगता है, धन खोने के ख्याल से जो डर लगता है, वो भी मौत का ही डर है। पत्नी मर रही हो, पति भयभीत, क्योंकि पत्नी की मौत उसकी भी आधी मौत, जिसे सदा अपने जीवन का आधा जाना, मरते वक्त भीतर भी कुछ टूटेगा, उसकी मृत्यु से तुम्हारे भीतर भी कोई हिस्सा मर जाएगा, फिर तुम पूरे कभी ना हो पाओगे जैसे तुम थे। पत्नी की मृत्यु में तुम जो कप रहे हो वो भी अपनी ही आधी मौत है। स्त्री और भी ज्यादा कपती है पति की मृत्यु में, क्योंकि पति को तो सुविधा है दूसरी पत्नी खोज लेने की, जल्दी ही वो अपने आधे को भर ले सकता है। लेकिन अगर पति मर गया तो पत्नी को तो सिवा है मरे हुए जीने के और कोई उपाय नहीं, उसी को तो हम विधवा कहते कि वो मर के जिए। करीब करीब 90% तो मर ही गई, 10% नहीं रहे, और 10% जीना बहुत ही बुरा है, न जी रहे हैं न मर रहे हैं, घसीटते मालूम पड़ते। इसलिए तो स्त्रियां पतियों के साथ मर जाती थी, सती हो जाती थी, कैसे जीवन से तो मर ही जाना बेहतर, क्योंकि तब दिन में 100 बार मरने जैसा लगेगा, उससे तो एक ही बार मर जाना बेहतर। दिन में कितनी बार तुम कप जाते हो, कितनी बार तुम्हें भय पकड़ता है, हर बार तुम मर रहे हो, हर बार मौत की छाया तुम पर पड़ती है, मौत की दुर्गंध आती। कबीर कहते हैं मरिए तो मर जाइए, मरना ही है तो एक बार ठीक से मर जाइए, छोटी परे जंजाल, काम एक दफा ठीक से कर लो ताकि दोबारा ना करना पड़े। ऐसा हुआ एक शिखर संगीतज्ञ एक ऐसे गांव में पहुंच गया जो संगीतज्ञों की बस्ती थी, बाहर से कोई संगीतज्ञ आया है, सारे संगीतज्ञ सुने इकट्ठे हुए, वो बिल्कुल शिखर था, न उसे किया था, आवासा मुश्किल से जानता था, लेकिन दूसरी जगह चल जाता था क्योंकि कोई जानकार न था, आवासा भी बड़ा ज्ञान था, वो बस्ती संगीतज्ञों की थी, शास्त्रीय संगीत उस बस्ती की खून में था। उस आदमी ने पहला ही अपना राग छेड़ा, पूरा मन हुआ था कि पूरे भवन ने कहा कि फिर से वंस मोर, वो आदमी समझा कि बड़े प्यारे लोग हैं और बड़े संगीत प्रेमी, जैसा सुना था वैसा ही पाया, उसने फिर गाया, लेकिन हाल फिर चिल्लाया कि फिर से, ऐसा कोई 7-8 बार हो गया, तब उसका गला भी टूटने लगा, चिल्ला चिल्ला के थका जा रहा है, मरा जा रहा है। आखिर 8वीं बार उसने कहा कि भाइयों तुम्हारे प्रेम से बहुत कृतकृत्य हुआ, लेकिन अब क्षमा करो, अब वंस मोर मत करो, क्योंकि अब मेरा गला टूटा जा रहा है, तो हाल से आवाज उठी कि जब तक ठीक से न गाओगे
तब तक गाना ही पड़ेगा। वो समझ रहे थे कि प्रशंसा में लोग चिल्ला रहे हैं, फिर वो गांव जानकार था, वो गांव कह रहा था जब तक ठीक से न गाओगे गला टूटे टूट जाए, लेकिन राग ठीक से गाना पड़ेगा। तुम संसार में बार बार भेजे जा रहे हो, मत सोचना कि बड़े मूल्यवान हो, कि परमात्मा तुम्हें बार बार भेजता है संदेश वाहक की तरह, जब तक ठीक से न गाओगे तब तक बार बार आना पड़ेगा। ये बार बार आने को तुम सौभाग्य मत समझना, ये दुर्भाग्य है। भेजे जाते हो बार बार क्योंकि तुम पूरे होकर नहीं लौटते, अधूरे का स्वीकार नहीं है परमात्मा को, वहां पूर्ण का ही स्वीकार। इसलिए तो कबीर इतने आनंदित कहे, कबीर हम ब्याही चले, पुरुष एक अविनाशी, मरिए तो मर जाइए छूटे छूट परे जंजार, ऐसा मरना को मरे दिन में 100-100 बार, जब लगी मरने से डरे तब लग प्रेमी नाई, बड़ो दूर है प्रेम घर समझ ले मनमान, और जब तक तुम मरने से डरोगे तब तक प्रेम का जन्म ना होगा। प्रेम परमात्मा का द्वार है। कबीर के लिए प्रेम परम शब्द है, उसके ऊपर कुछ भी नहीं, वही प्रार्थना वही ध्यान वही पूजा अर्चना वही तप योग तंत्र मंत्र, प्रेम में सब समाविष्ट है। और कबीर ने प्रेम के संबंध में जैसे वचन कहे, कोई मुकाबला नहीं है दूसरा दुनिया में। अपनी नासिका के पास आ जाओ, क्लोज योर आईज, गो डीपर एंड डीपर। Thank you.
चाहे कर लो कितना भी जप, चाहे कर लो कितना भी तप, चाहे कर लो कितना भी जप, चाहे कर लो कितना भी तप, गुरु कृपा सब शून्य समाधि, गुरु की शरण। Ooh.
Thank you.
Thank you.
ओ परवरदिगार कम, हे परमपिता परमेश्वर, प्लीज ब्लेस दिस कॉज, ब्लेस दिस इवेंट, ब्लेस ईच एंड एवरी सोल लाइक मी. Witness your heart right now, wherever you are. Just witness your heart. Witness Almighty God presence in your heart right Oh my God.
Bless you all. Bye. Please share. Come here. Come up. You can say bye-bye to everybody. Bye-bye. Say bye-bye. Bye-bye, everybody. Bless you. You say can bye-bye. Sing. Sleep tight. Sing. Silence and share to everyone.